हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक ऐसी होम रेमेडी बताऊंगी जिसे आप छोटे बच्चों से लेकर के बड़ों तक का ले सकते हैं। और अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो आपको अगर कोल्ड कफ हो गया है तो उसमें तो आराम करेगा ही। साथ ही विंटर्स में या रेनी सीजन में जल्दी जल्दी जब मौसम चेंज होता है तो कोल्ड कफ की जनरली शिकायत बनी रहती है। उस समय पर भी मौसम का इफ़ेक्ट आप पर नहीं पड़ेगा और ना ही आपको कोल्ड कफ होगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं 4 से 5 टेबलस्पून भुने हुए चने के दाने, 6-7 मुनक्का जिसके मैंने सीड्स निकाले हैं जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, और 1 इंच लिया है मैंने अदरक का टुकड़ा और ज़रा सा सौंठ का टुकड़ा। अगर आपके पास इनमें से कोई एक चीज़ है तो आप एक भी मिक्स कर सकते हैं। मेरे पास दोनों थी इसलिए मैंने दोनों को ही मिक्स कर दिया है। 1/4 टेबलस्पून से थोड़ा ज़्यादा मैंने लिए है अजवाइन, और इसी के साथ मैंने लिया है एक पान का पत्ता। अगर आपको पान का पत्ता ना मिले, उसकी डांठलें मिले तो आप उसे भी यूज कर सकते हैं। अब इस सब सामान को हमें मिक्सी जार में ले लेना है और ग्राइंड कर लेना है। आपके बच्चे को इसका टेस्ट पसंद नहीं आता है तो आप इसमें मीठे के लिए धागे वाली मिश्री मिला सकते हैं। अदरक और अजवाइन के कारण इसका टेस्ट थोड़ा सा कसैला सा हो जाता है, इसलिए आप इसमें धागे वाली मिश्री मिला सकते हैं। अब वीडियो में दिखाई जा रहे साइज की छोटी छोटी गोलियां बना लें। और इस जैसे अभी रेनी सीजन चल रहा है, उसमें जब कभी बारिश होती है, ठंडा मौसम लगता है, तो आप उस समय बच्चे को एक गोली इसकी दे सकते हैं। और जब विंटर्स हो तो आप रेगुलर बेस पर या ऑल्टरनेटिव डेज पर इसकी एक गोली बच्चे को खिला दें। तो इससे बच्चों को या बड़े भी अगर इसे खाते हैं तो उनको कोल्ड कफ नहीं होगा, और अगर हो गया है तो वो ठीक हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।